आईआईटी एंड आईआईएम्स गवर्नमेंट ऑल्सो रन एन इंस्टीट्यूट कॉल्ड एज राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान विच फोकसेस ऑन प्रमोटिंग संस्कृत एज अ लैंग्वेज एंड एज अ टॉपिक इटसेल्फ एंड आई एम एन अलमनाइज ऑफ द सेम इंस्टीट्यूट. That's very good, yeah. Are there many institutes with Sanskrit medium in India? There might be limited number, huh? Yeah, so basically, Rashtriya Sanskrit Sansthan is one at the national level. Apart from that, there are few states which have got Sanskrit as their language. Like Rajasthan, a university has a Sanskrit as a department and as a language. The local board has a language. So in such a states or regions, Sanskrit, people know Sanskrit. That's great. Very good. So lucky, so happy to have you with us and enlighten us during this Das Lakshana. So it's nice to know that. It's my honor. We are fortunate. So मैंने session भी live कर दिया है. It's already live on YouTube also. So Jayesh bhai, if you want to go ahead and say a few more words for Aradhya ji. Aradhya ji has done such a good expression of Jainism to all of us. So please go ahead. Well, what I can say is that I'm very much impressed with his bio. We feel that Jain Center of Southern California, we are very fortunate that Shastri ji, Aradhya Tariya ji, has been enlightening us during this Das Lakshana. And he's the Jain Darshan Shastri and graduate from the Sanskrit medium with the specialization of the Jain philosophy. And also graduate of this Indian Institute of Technology and Management from Kharagpur campus. Very fortunate to have you here. And you have been giving these discourses on Jainism and you're constantly innovating your ways, how to like modern way, because now we need to bring our young Jains into the mainstream, and we always need to find new ways. The old traditional ways would not work for this young generation. So what you're doing, it's very commendable, and we do appreciate that you have been involved with discourses also abroad, not only in India. Also you're teaching kids, the Mona Mumukshis of North America. That's also admirable. And today's topic is very worthy topic of practical approach of like the final steps of the practical approach of detaching your karmas and attain the moksha. We feel we are very fortunate, and on behalf of Jain Center of Southern California, as the president of Jain Center of Southern California, on behalf of our executive committee, our board of directors, and our community, I thank you very much, and I appreciate your help to us, and I would request you to start your discourses. Thank you very much. Kirit Bhai, Jai Jinendra, and good morning. Good morning, Jai Jinendra, Jayesh Bhai. Shata Maso. Dev Guru Pasai, I hope all of you are in good shata. Very good. So I was just introducing and thanking our dignitary, Aradhya Ji. And I'm inviting him and requesting him to start his discourse now. His vadhyay. Thank you, Jayesh Bhai. Thank you. Am I audible? Yes. Yes. Jai Jinendra. Jai Jinendra. Moksha margasya netaram bhetaram karma bhubhatam gyataram vishva tattvanam vande tadguna labhade. So आज अपनी एक ये लास्ट लेक्चर है. As I have been told, we may extend a little bit if required. I will try to summarize in the limited time. आज का वो लेक्चर है जिस लेक्चर के अंदर मैं कहानी का क्लाइमेक्स पता चलने वाला है.
हम लोगों ने कहानी स्टार्ट की थी कहां से, हीरो विलन की फैमिली। मुझे पता है आप लोग बहुत बार सुन चुके हो ये पूरी, मैं आपको फिर भी ज्यादा बोर नहीं करूंगा, एक मिनट में बता देता हूँ। हीरो था, विलन की फैमिली था, विलन की फैमिली में बच्चे थे, पोते थे। अभी तक हमने इन दोनों पे तो फोकस करके इनको जीतने पे फोकस किया, लेकिन जो इनका दादाजी है, जो इनका मेन इंसान है, हमने उसको इग्नोर कर दिया। उसके दादाजी का ताकत पता है क्या है, उसकी स्ट्रेंथ ऑफ फाइटिंग क्या है, कैन एनीबडी इमेजिन? भीष्म पितामह है। या यू कैन से दैट। उनकी स्ट्रेटेजी बहुत इजी और सिंपल और स्ट्रेट फॉरवर्ड है, इल्यूजन। उनकी स्ट्रेटेजी ये है कि वो खाली हाथ दुश्मन की सेना के बीच में जाएंगे और दुश्मन की सेना को इस बात पे कंफ्यूज कर देंगे कि उनके बाजू में जो खड़ा है वो उनका साथी है कि दुश्मन है। उसके बाद क्या होएगा, विल ही नीड टू डू एनीथिंग? बस इतना सा मिसअंडरस्टैंडिंग, इतना सा इल्यूजन डालना है कि आपके आजू बाजू में जो लोग हैं वो आपके हैं कि नहीं। वो दादाजी है, डोंट लुक एट इट फ्रॉम हिज अपियरेंस, डोंट गो ऑन हिज अपियरेंस और हिज वर्ड और हाउ ओल्ड ही इज और एनीथिंग। That he is the most dangerous of all, क्योंकि उनके पास वो वेपन है जिसके सामने आपकी सब चीजें फेल हो जाएंगी। अब उनको फेल करने के लिए यू विल नीड अ विजार्ड और अ स्पेल। जब तक आपके पास एक मैजिकल स्पेल नहीं है, तब तक उनका वो जो माया जाल है, उनका जो इल्यूजन है, उस इल्यूजन से आप अपने आप को कैसे बचाओगे? सो टुडे वी आर गोइंग टू नो एंड अंडरस्टैंड व्हाट दैट स्पेल इज। हम लोग जब संस्कृत पढ़ते थे तब हमें एक चीज बोली जाती थी, संस्कृत के जो मंत्र है ना, खाली मंत्र जापने से कुछ नहीं होता है, उसे समझना पड़ता है। यदि आप एक पैरट के जैसे रट्टू तोता बन के उसको बोलते जाओ, उसको समझो नहीं ना, तो उसका कुछ फायदा नहीं है। कंसीडरिंग द सेम थिंग, आई एम गोइंग टू फर्स्ट एक्सप्लेन यू द मीनिंग, कि उसका मीनिंग क्या है, कैसा है, एंड देन वी विल स्टार्ट एंड अंडरस्टैंड कि वो मंत्र को कैसे यूज करना है अपने डे टू डे लाइफ में। बाय एनी चांस आप में से कोई, किसी ने भी वो कर्मों वाला चार्ट बनाया है क्या? टाइम नहीं मिला भाई साहब। अरे सर जी, ये नहीं एक्सक्यूज है, लेकिन ये मैं आपको बताता हूँ, ये टाइम नहीं मिला वाला जो है ना, ये मुझे मेरे बॉस ने सिखाया कि लाइफ में ना प्रॉब्लम ये नहीं होती कि टाइम नहीं मिला, प्रॉब्लम ये होती है कि हमने किस चीज को प्रायोरिटाइज किया। सही बात है। अब इसके अंदर मैं आपको कुछ नहीं बोल सकता। ऑब्वियसली आई एम श्योर यू आर एट अ बेटर पोजीशन टू अंडरस्टैंड कि आपके लिए प्रायोरिटी क्या है। अभी आपके सामने जो चैलेंजेस है वो, या फिर जो आपकी इस लाइफ टाइम में आपको जो अचीवमेंट करना था उस चीज के ऊपर वर्कआउट करना, दैट्स योर कॉल। मुझे एक अपने स्टूडेंट से उम्मीद है, शायद से हो सकते कि उन्होंने बनाया हो। नुपुर जी, एनी चांस? नहीं सर, आपके स्टूडेंट भी अच्छे नहीं है।
नो इश्यू. नहीं सर वो वही है, कल रात और आज सुबह के बीच में बना नहीं पाए. नो इश्यू, नो इश्यू. कैन आई शेयर माय स्क्रीन? आई कैन क्रिएट वन राइट अवे. ओके. Okay, so yes. Till the time I am able to share my screen, आपको मैं एक बहुत मस्त चीज बताता हूँ. अभी हमने ये जो मिथ्यात्व है ना, इस मिथ्यात्व की कमजोरी है और वही उसकी ताकत है. उसकी कमजोरी क्या है पता है? That it is an illusion. It is not the truth. वो सच नहीं है, वो रियलिटी नहीं है, वो एक इल्यूजन है और वो ही उसकी ताकत है. ताकत इसलिए है क्योंकि उसको जो जैसे इल्यूजन बना वो बना सकता है, राइट? ही डज नॉट हैव एनी लिमिटेशन. अब हमें ये भी समझना पड़ेगा कि हमने हमारे कितने इल्यूजन्स बनाए हुए. अब आपको पता है यदि आपको किसी भी इल्यूजन को किसी भी इल्यूजन से बाहर निकलना होता है ना, तो पता है क्या पूछना होता है? इल्यूजन का एक डिपस्टिक चेक करना पड़ता है कि वो रियलिटी है कि नहीं है. अगर आपने मूवीज देखी होंगी तो आप देखोगे कि उस मूवीज के अंदर वो बोलता है कि ओके, मेरे सामने ये जो मेरा भाई है वो भाई मुझे कुछ करने के लिए बोल रहा है, बट फ्रॉम योर एक्सपीरियंस यू नो कि वो जो बोल रहा है दैट इज अगेंस्ट इट्स नेचर ऑफ माय ब्रदर, राइट? अब एक डिपस्टिक टेस्ट करके चेक करते हो कि भाई जो मेरा भाई बोलेगा क्या मेरा इल्यूजन वही बोल रहा है? यदि नहीं, देन यू आर श्योर कि वो इल्यूजन है. सिमिलरली यू विल नीड टू डू मल्टीपल डिपस्टिक टेस्ट टू नो कि आपके सामने जो है वो एक इल्यूजन है कि रियलिटी है. आई एम नॉट एबल टू शेयर माई स्क्रीन. सॉरी, गिव मी अ मिनट. सॉरी अबाउट दैट. जी जी, प्लीज गो अहेड. ओके, मैं आपके सामने एक बहुत ही मोटा मोटा एक्सेल शीट बना के कैलकुलेशन बता रहा हूं. हमारे पास दिन में 24 घंटे होते हैं, राइट? इसमें से हम इसका ब्रेकअप देखें तो मैं 12 घंटा सीधा हटा देता हूं आपके सोने खाने पीने और डेली रूटीन के काम के लिए. बचते हैं 12 घंटे. उस 12 घंटे में से मैं आपके 8 घंटे हटा देता हूं, जो 8 घंटे या चलो 10 घंटे ले लेता हूं. आपको 10 घंटे आपको ट्रेवलिंग या आपकी लाइवलीहुड में जाएंगे, बचते कितने हैं? 2 घंटे. व्हाट इज द परसेंटेज ऑफ ऑल ऑफ दिस? आपने कभी सोचा है? This is the percentage. जब आप सो रहे हो, when you are sleeping, or I would say this is something which is your non-productive hours. आपके non-productive hours के अंदर आप जो भी कुछ आपके भाव या emotions होने वाले हैं, आपके emotions या आपके भाव और उससे रिलेटेड जो कर्मास आने वाले हैं वो कैसे होंगे? यहाँ पे आपके मैं बोलूंगा कि आउट ऑफ 0 to 10, 5 बीइंग न्यूट्रल, सॉरी 0 to 10 की जगह पे अपन -10 to 10 लेते हैं, 0 बीइंग न्यूट्रल. यहाँ पे आपके जो इमोशंस होंगे वो मोस्ट प्रोबेबली पाप की ओर ज्यादा होंगे. It is not going to be good deeds. It is not going to be something जिससे आपको पुण्य का बंध हो.
बट वो एक्सट्रीम इमोशंस भी नहीं होंगे, इसलिए मैं इसको -5 दे देता हूं। इसके लिए आपको कौन से कर्मास आएंगे, फेवरेबल कि अनफेवरेबल? अनफेवरेबल। किसी को डाउट है? Are you sure? चलिए, ये जो 10 आवर्स है जो कि आपने लाइवलीहुड के लिए दिया है, उसमें आप क्या करते हो? उसमें आप क्या करते हो? पुण्य क्या पाप? बोथ। बोथ, ओके। चलिए, पाप तो मेरे को समझ में आ गया, पुण्य कैसे? We think good of other people also. We might do some charities. We might do some कर्म। आप चैरिटी लाइवलीहुड के लिए थोड़ी आप चैरिटी करते हो। या दैट्स ट्रू। ये जो 10 घंटे है ये आपकी लाइवलीहुड वाले हैं। जीव मात्र। तो उसमें भी लाइक अगर हम कुछ अर्निंग कर रहे हैं अपने लिए तो वी ट्राई टू मेक श्योर कि हम लोग गलत काम नहीं करें, तो इस तरह से यू ट्राई योर बेस्ट, बट इट इज नॉट अ केस कि भाई वो आपने नियम व्रत तो नहीं लिया है ना कि भैया मैं नौकरी चली जाए तो चलेगा लेकिन मैं गलत काम नहीं करूंगा, ऐसा है? नहीं। So let's say that I will keep it at -7. मैं extreme नहीं बोल रहा हूँ, but आपके थोड़े तो उधर परिणाम आकुलता व्याकुलता आपके परिणाम ज्यादा होते ही है। So let us say that is also unfavorable. अब ये जो 2 घंटे बैठे बच्चे हैं जिसके अंदर आप charity बोलो या फिर मंदिर या स्वाध्याय बोलो, यू डू इट, एम आई राइट? यस। लेकिन आप कितना करते हो, वो 2 घंटा भी क्या आप डेली फुल फोकस के साथ करते हो कि डिस्ट्रैक्टेड करते हो? डिस्ट्रैक्टेड। सो क्योंकि डिस्ट्रैक्टेड है तो मैं उसको 4 रखता हूँ, मतलब मैं उसको 1 या 2 रख के ना आपको हताश नहीं करना चाहता इसलिए 4 रखता हूँ। इट्स फाइन, एक्सेप्टेबल? हेलो, यस, इज दैट एक्सेप्टेबल? ओके। इसके कंडीशन में आपको क्या मिलेगा? फेवरेबल। अच्छा, अभी आपके ये जो 12 घंटे है ये 12 घंटे आपके बहुत अच्छे से इजीली जाए, इजीली खत्म होए, इसके लिए आप क्या स्पेंड करने वाले हो? आपको अच्छे कर्मास चाहिए या बुरे कर्मास चाहिए? अच्छे कर्मास, पुण्य के उदय से। पुण्य के उदय। सो लेट्स से कि यदि आपको यहाँ पे 5 डिग्री का अगर आपको काम चाहिए तो आपको कम से कम उतना इक्विवेलेंटली 5 डिग्री के पुण्य का उदय भी तो चाहिए होएगा। सो लेट्स से आपने इधर 5, इधर 7 और इधर 4 स्पेंड किया, इज दैट एक्सेप्टेबल? ओके। आपको जैसे फल चाहिए वैसे एफर्ट डालना पड़ेगा। हाँ जरूर। सो अगर आपको 5 फल चाहिए तो आपको 5 एफर्ट तो डालने पड़ेंगे ना, 7 फल चाहिए तो 7 एफर्ट तो डालने पड़ेंगे। सही बात है। सो नाउ इफ आई सी ओवर हियर, तो व्हाट आई रियलाइज इज कि व्हाट आई एम अर्निंग इज नाइन
negative. क्या लगता है आपको? आप पॉजिटिव नोट में हो या नेगेटिव नोट में? नेगेटिव. आर यू श्योर? Are you sure? ये मेरा कैलकुलेशन मिस्टेक हो गया, बट यू आर करेक्ट. आप नेगेटिव हो. नाउ टेल मी कि यदि आप नेगेटिव हो तो एट द ईयर एंड क्या होने वाला है? आप यू विल बी अ सक्सेसफुल बिग बिजनेस और ये एक्सेल शीट के, ये बैलेंस शीट के हिसाब से यू आर गोइंग टू गो बैंकरप्ट. मुझे नहीं लग रहा कि आप कन्विंस्ड हो इस बात से. क्योंकि अगर आपने अगर आपको पता होता कि ये आपके बिजनेस का बैलेंस शीट है तो आपको रात को नींद आती? चलिए लेट्स टेक माई एग्जाम्पल. मेरे को 30 years हो गए है. 30 में से मैं बोलता हूं कि मैंने 20 साल तो ना, जब तक 21 साल तक जब तक मैं पढ़ाई कर रहा था ना, तब तक तो ये चैरिटी स्वाध्याय का मेरे पास दिमाग में आया ही नहीं. तो ये आप जीरो कर दो. ठीक है, तो ये भी जो है, ये भी जो लाइवलीहुड है, ये ऊपर ऊपर चला जाएगा. ठीक है, सो व्हाट आई एम सेइंग ओवर हियर इज देन इन दैट पर्टिकुलर केस मेरे पास खाली 10 साल ही बचते हैं. मैंने अपनी लाइफ के खाली और खाली 10 साल में ही कुछ अच्छे काम किए. क्या बोलते वो बोलते ना टिल टुडे, नहीं क्या बोलते वाई टू डी योर टू डी. ठीक है, सो ये मैंने इन 30 सालों में 12 घंटे में ये किए. सो ये कितना हो गया नेगेटिव? फॉर्मूला दिखाई दे रहा है. इसको अगर मैं 365 से मल्टीप्लाई कर दूं, क्योंकि 30 मैंने साल लिए, दिन नहीं गिने, तो इसको मैं 365 से मल्टीप्लाई करता हूं तो ये मेरा Y2D हो गया. सेम इधर. अब यहां पे आप देखोगे तो ये जो लाइवलीहुड का ये है ना, इसके अंदर आई एम गोइंग टू एड वन मोर. यू नो व्हाट, I am going to add 20 years of this also. क्योंकि जो 20-21 साल मैंने जिया है, जस्ट अ मिनट, यहां पे मैं years लिख देता हूं, सो इट विल बी इजी. Just give me a moment. Just a moment. Okay. And yahan pe I need to add 21 years of 21 years into minus 7 into
how many into this उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी एक सेकेंड 21 365 into 2 इसलिए क्या क्योंकि ये जो 2 घंटे है ना इसको मैंने मल्टीप्लाई करके यहाँ पे ऐड कर दिया बेसिकली. अब ये मेरा नेगेटिव इतने मैंने नेगेटिव कर्मास किए हैं. अब मुझे बताओ as of this मेरा फ्यूचर कैसा लग रहा है? मिजरेबल. चलो 31 इयर्स मैंने अपना गिना. लेट्स सी कि अगर मैं 45 इयर्स का होता तो मेरी क्या कंडीशन होती. एनीबॉडी वांट्स टू सी? श्योर. डू यू वांट टू सी अगर 55 इयर्स के तो क्या हालत है? अब बताओ आपके लाइफ में प्रायोरिटी क्या है? इसे बढ़ाना कि इन्हें बढ़ाना? नहीं, पॉजिटिव को मोर करना. अरे लेकिन वो पॉसिबल कैसे होएगा? उसके लिए आपको एटलीस्ट इसको 8 करके इसको 4 करना पड़ेगा. या तो इसको आप 10 करके इसको 6 करो. इसके अलावा और कोई पॉसिबिलिटी है आपके पास? नहीं. आपको इन तीनों के बीच में गेम खेलना पड़ेगा ना. चलो अब मुझे बताओ साल में ये 10 दिन को छोड़ के बाकी के पूरे साल में आप कितने घंटे डेली बेसिस पे, चलो वीक मंथली बेसिस पे, हाउ मेनी ह्यूमन आवर्स डू यू स्पेंड ऑन चैरिटी, ऑन चैरिटी एंड स्वाध्याय? ऑलमोस्ट नथिंग. अरे सर मैंने कहा 4 घंटा कम से कम. थोड़ी थोड़ी इज्जत रख लीजिए सर. आप सब लोग जैन सोशल ग्रुप ऑफ साउथ कैलिफोर्निया से हो. आई सेड इट राइट? राइट. जैन सेंटर ऑफ साउथ कैलिफोर्निया. जैन सेंटर ऑफ साउथर्न कैलिफोर्निया. साउथर्न कैलिफोर्निया. ओके. इफ आप लोग बोलोगे निल तो बाकियों का क्या होएगा? यदि मैंने इसको निल कर दिया, इसको बारह कर दिया तो क्या हाल हो गया? आप लोग तो बोल सकते हो ना कि नहीं सर मैं वीकली बेसिस पे 7 घंटा करता हूं, विच इज 1 आवर एवरी डे. थोड़ा सा अब मैं आपको बोलूं मैजिक स्पेल. आपको पता है अमेज़न ने 10 साल तक बिजनेस किया था लॉस में, बट फिर भी उसका शेयर मार्केट, उसकी वैल्यूएशन ऊपर जाते गई. क्यों? विद द होप दैट इन द फ्यूचर दे विल मेक मनी. प्रोजेक्शन. एक बात बताना, इस दुनिया में एक भी ऐसा इन्वेस्टर है जो होप के भरोसे पैसा इन्वेस्ट कर दे? है तो मुझे बता देना, मेरे पास ना बहुत अच्छे बिजनेस आइडिया है. एंड ट्रस्ट मी आई कैन बी कन्विंसिंग. मैं आप लोगों को यहाँ पे कन्विंस कर सकता हूँ, वहां पे भी कर सकता हूँ. ट्रस्ट मी. I will tell you why. They see value in that business. The value which they see is something which not an ordinary person is able to see.
वो देखते हैं कि इसका कस्टमर बेस कितना बड़ा है, वो देखते हैं कि यहाँ पे और क्या क्या चीजें प्रॉफिटेबली करके उसमें से पैसा कमाया जा सकता है। यदि कोई बिजनेस 10 साल से नुकसान कर रहा है ना, तो वो लॉसेस पे करने के लिए जो पैसा आ रहा है ना, कहीं ना तो कहीं से आता है ना। किसी की भी बात तो प्रिंटिंग मशीन नहीं है ना, या झाड़ नहीं है कि हिलाया पैसा आ गए धंधे में डाल दिया। प्रिंटिंग मशीन तो है नहीं कि पैसा प्रिंट करते क्या धंधे में डाल दिया। कहीं ना तो कहीं से कुछ ना तो कुछ पैसा आ रहा है ना, जिसके बेसिस पे वो धंधा अभी भी जिंदा है। So that is what is the key over here. The value is over here. एक बात बताना, यहां पे मैंने कौन सा वर्ड यूज किया है? इमोशन और उसके आगे भाव। मैंने यहां पे कहीं पे भी ये बोला कि आपके एक्शन, आपका बिहेवियर, आपकी एक्टिविटी, ऐसा कोई भी चीज मैंने इधर लिखा है? नहीं। डू यू नो द रीजन बिहाइंड इट? आप में से जितने भी पेरेंट्स है ना, मैं उन सबसे क्वेश्चन पूछना चाहता हूं। आप लोग जब आपके बच्चे की पिटाई करते हो गुस्से में, तो आप गुस्से में पिटाई करते हो कि प्यार में पिटाई करते हो? It's a million dollar question. It is a million dollar problem. It is, in fact, I will say, you know, how big that problem is? It is this big a problem. ये क्या amount हो गया है? And this is just, this number is just for representation to make you understand how grave the issue is. क्योंकि आपने इधर अपने funds को खत्म किए हैं, उसको तो मैंने same calculation से अभी multiplication यहाँ पे किया नहीं है। If I use the same formula over here and यहाँ पे डाल के मैं बताऊंगा कि आपने आपके कितने रिसोर्सेस खत्म कर दिए हैं, देन इट विल बी अ रियल रियल हार्ड केस। ना उगली जाएगी ना पची जाएगी। जो की है वो की यहां पे है। जो मिलियन डॉलर क्वेश्चन था ना, हाँ, वो आपके लिए देवगति या नरक गति या मोक्ष। व्हाट आई मीन टू से इज कि आप अनंत काल तक इस संसार में भटकने वाले हो कि आपका मोक्ष होने वाला है, उतना बड़ा क्वेश्चन है। That is not a question. That is not a million dollar question. It is a question of life and death. Nupur ji, आप जब आपकी बेटी की पिटाई करती थी, जब आपकी माँ ने आपकी पिटाई की, आपके पिताजी ने आपकी पिटाई की है, इमेजिन कर लो, नहीं की, आई नो आपकी तो नहीं की होगी। बट जब की थी तो वो हमने प्यार से किया था या गुस्से से किया था? देखो, अगर आप मुझे आंसर मत दे ना, यदि आपने बोला प्यार से किया था तो मैं बोलूंगा कि आप पता है बच्चों को प्यार से पीटते हो ना तो उनकी स्किन तक लाल नहीं होती है, आंसू आंसू आना तो बहुत दूर की बात है।
और यदि उनने गुस्से में पीटा था ना, तो मैं आपको लिख के दे रहा हूं कि सेम गलती यदि बाजू वाले का पड़ोसी का बच्चा करे ना, आप उसको माफ कर दोगे, इग्नोर कर दोगे, बेटा कोई बात नहीं, गलती होती रहती है। वाह, पड़ोसी का बच्चा बच्चा और खुद का बच्चा बच्चा नहीं है। खुद के बच्चे को इतना हार्श पनिशमेंट क्यों? बाबा अंदर से ना आपको प्यार था, उस प्यार में आपने पीटा है। आपके सबकॉन्शियस माइंड में आपके इमोशंस, आपके भाव, आपके भले एक्शन पीटने के होंगे लेकिन आपके भाव राग के थे। मैं आपको एक ही क्वेश्चन बोलूंगा, ईच टाइम वेन एवर यू डू एनीथिंग, आप लोग ना मतलब जैसे पुराने जमाने में बोलते हैं ना, सिर पे गुदवा लेना, हाथों पे गुदवा लेना, आई थिंक आप लोगों को ना ये चीज गुदवा लेनी चाहिए। डू यू अंडरस्टैंड गुदवा लेने का मतलब? एनग्रेव, दैट्स करेक्ट। पता है क्या क्वेश्चन है? आपके मन में कभी भी कोई भी भाव आए, उसका डिपस्टिक टेस्ट करो। इस भाव का फल क्या होने वाला है? ये जो भी भाव है, उन भावों का फल क्या होने वाला है? ये वाले भाव का फल क्या होने वाला है? आर यू एबल टू सी दैट? यस। बहुत सिंपल सी चीज है। Any doubt so far? No. पक्का? चलो अब इसको प्रैक्टिकली करके देखते हैं। नुपुर जी, आप ऑफिस के लिए निकली हो, गाड़ी चला रहे हो, ट्रैफिक में जाम होके फंस गई हो, आपकी मीटिंग शेड्यूल्ड है। चलो मीटिंग छोड़ो, आपकी सुबह आखिरी क्लास, मतलब मेरी जो अपनी क्लास चलती है, आपके जो प्रवचन चल रहे, प्रवचन का टाइम हो गया है। यू वॉन्ट टू हियर इट, इफ यू डोंट रीच एट टाइम, आपने स्टार्टिंग से नहीं सुना तो आपको सब चीजें दिमाग के ऊपर से जाती है, रिकॉर्डिंग अवेलेबल नहीं है। क्या इमोशंस होंगे आपके? Anyone? There are two things to keep in mind. It could be positive or negative. किस चीज का फल बताना मेरे को, कौन से चीज का फल पॉजिटिव होएगा, कौन सी चीज का फल नेगेटिव होएगा? मैंने समता रखी कि जब पहुंचना है, जब पहुंचूंगी तो पॉजिटिव फल मिलेगा, और आकुलता करी, अरे नहीं पहुंच रहे, नहीं पहुंच रहे, ट्रैफिक लाइट पे को गाली दी, 10 लोगों को गाली दी, तो नेगेटिव होगा। So you mean to say
कि मैं जो अपने ये जो 12 घंटे है लाइवलीहुड के, इस लाइवलीहुड के टाइम में एक्टिविटी कुछ भी करूं लेकिन अपने भावों को संभाल लूं, तो ये -7 की जगह पे -2 हो जाएगा। Yes. अच्छा कितना इंपैक्ट पड़ रहा है उससे एक बार देखो तो सही। 29 लैक्स से 17 लैक्स। डोंट यू फील दैट इज अ वेरी वेरी ह्यूज इंपैक्ट? यप। चलो मैं बोलता हूं कि ये तो -2 भी क्यों होगा? -2 तो तब होएगा जब आपकी इमोशंस आपने है, गुस्सा है लेकिन कम है। अगर आपने बोला मैंने एकदम समता रखी है तो मैं इसको लेट्स से 4 बोल दूं। ओए ये क्या हो गया? ये दिस वॉज सपोज टू बी वॉट 24 लैक्स, ये तो 3 लाख पे आ गया। हाउ इज दैट पॉसिबल? इवन इफ आई डू दिस एज 2, अब 8 लाख पे आ जाते हो। कितना बड़ा डिफरेंस है 24 लाख और 8 लाख में। नरेंद्र जी, व्हाट डू यू से? विल दिस मेक ऑल द डिफरेंस और विल इट नॉट? मेक डिफरेंस। चलो अपन एक मुनिराज की जीवन को देखते हैं। मुनिराज के जीवन में उनका जो स्वाध्याय वाला पार्ट जो है, लाइवलीहुड उनका 0 है। स्वाध्याय वाला पार्ट उनका लेट से 12 घंटे है। चलो थोड़ा पेसिमिस्ट होते हैं, 8 घंटे है। नॉन प्रोडक्टिव आवर्स उनका अपन कितना लेते हैं? 16 घंटे ले लेते हैं। ठीक है, प्रवचन करना ये वो सब चीजें ले लेते हैं। चल दे तो इसको भी 8 करते हैं, इसको 8 कर देते हैं। फाइन, ये कितने हो गए? 24 घंटे हो गए। नाउ नॉन प्रोडक्टिव आवर्स -5, लाइवलीहुड की जगह पे आप समझ लो कि वो स्वाध्याय या फिर वो लाइवलीहुड की जगह पे उनका डेली रूटीन कर देता हूं, विच इज 2। अब जब वो आत्मलीन होते हैं, विच इज हाउ मच? 6। ये क्या हो गया? पॉजिटिव हो गया। ये तो धंधा का टर्न अराउंड हो गया ना, बिजनेस टर्न अराउंड हो गया। आपको बताया उनका जो डेली रूटीन है ना, जिसको 2 दिया है, वो सेम डेली रूटीन जब हम लोग कहते हैं ना, तो मैंने उसको 4 दिया था। यदि मैंने इसको 4 डाल दिया ना, फिर then what? This is something which is going to make it or break it. अब हमारी डे टू डे लाइफ कैसे करेंगे? बहुत सिंपल है। सबसे पहला क्वेश्चन कौन सा होना चाहिए इन दोनों में से? सिक्वेंस बताओ आप। What can I do? या इन भावों का फल क्या? If you ask me, then there is no right sequence. You will need to figure it out by yourself. Whenever you're in a situation, whenever you feel
कि यू नीड अ रिमाइंडर. आपको पता है आजकल तो स्मार्ट वॉचेस आ गए ना. आई लव स्मार्ट वॉचेस. पता है क्यों? आप अपने स्मार्ट वॉच पे ना रिमाइंडर्स लगा सकते हो. हर 15-20 मिनट में वो रिमाइंडर दे देगा. You want to try it? If you don't have a smart watch, I am sure आप सबके पास स्मार्टफोन तो होंगे. अपने स्मार्टफोन में हर एक घंटे का एक रिमाइंडर अलार्म लगा दो, जो आपके ऑफिस आवर्स में आपके स्क्रीन पे वो दो ही चीजें फ्लैश करे. जो भी भाव है उसका फल क्या. एंड इज इट इन योर हैंड टू अचीव व्हाट यू वांट टू अचीव. देखो ये चीज आप लोग मुझसे ज्यादा बेटर अच्छे से जानते हो. एक बिजनेस या आपका कोई भी प्रोजेक्ट फेल होता है ना, तो उसके पीछे कितने फैक्टर्स होते हैं? एनीबडी वुड लाइक टू शेयर? हेलो मैनेजमेंट. हाँ जी मैनेजमेंट प्रॉब्लम. वाओ, सबसे इजी वाला. मैनेजमेंट के पास जाएंगे तो मैनेजमेंट क्या बोलेगा? इफ यू आर दी मैनेजमेंट तो आप क्या प्रॉब्लम बताओगे? इफ यू आस्क मी ना, the best way to answer this is there were n number of problem, internal as well as external. None of the factors played their role in the success. Agar har ek factor ne apna kaam kiya hota na to business successful ho jata. Ek baat batana, aap mein se ek bhi insaan aisa hai जिसके हाथ में फैक्टर्स हो अपने आप को सक्सेसफुल होने के और उसके बाद भी वो फेल हो जाए? है ऐसा कोई भी इंसान? इस दुनिया में एक भी ऐसा इंसान ढूंढ के दिखा दो, मैं मान जाओ. सो दी फर्स्ट लर्निंग इज कि भाई जब आपके हाथ में कुछ है नहीं, यदि आप ट्रैफिक में फंसे हुए हो, आप सुपरमैन जैसे अपनी गाड़ी को ऊपर उठा के तो सबसे ऊपर उड़ा के लेके नहीं जा सकते. आप ना ही कोई विलन के जैसे आपके आगे जितनी भी गाड़ी है उसको आप किसी क्रेन से या बुलडोजर से उड़ा नहीं सकते, हटा नहीं सकते. You don't have any means, right? आप इतने पावरफुल नहीं हो कि आप मंदिर में फोन करके बोल दो कि जब तक मैं नहीं आऊं तब तक स्टार्ट नहीं होना चाहिए. What can you do? Nothing. What is in your hand? Nothing. तो जब आपके हाथ में कुछ नहीं है तो अपने भाव और इमोशंस को बिगाड़ के क्या मिलने वाला है? आपके भावों का फल क्या होएगा? आपकी बैलेंस शीट फेवरेबल है कि अनफेवरेबल है? अनफेवरेबल. Are you sure? यदि आपकी बैलेंस अनफेवरेबल है,
आपने क्या एफर्ट्स किए? सॉरी, आपने क्या एफर्ट्स किए उसको फेवरेबल में कन्वर्ट करने के? आपको पता है जब भी कोई भी सेल्स का बंदा होता है ना जिससे डील क्लोज नहीं होती है, तो पता है उससे क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं? अच्छा कोई बात नहीं, डील क्लोज नहीं हुई है, वी अंडरस्टैंड। नरेंद्र जी, आपके सेल्स आईटी सेल्स में न्यू क्लाइंट्स नहीं आए, आप आपके सेल्स वाले को क्या बोलते हो? हाउ डू यू इवैल्यूएट? सेल्स नंबर दिखते हैं तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, सेल्स नंबर नहीं दिखते तो हाउ डू यू इवैल्यूएट? हाउ डू यू डिसाइड वेदर टू फायर और टू कीप हिम? यू चेक उसने एफर्ट्स कितने डाले, यू चेक कि उसने कितने कॉल्स किए, यू चेक कि उसने कितने लोगों को कॉन्टेक्ट करके माल बेचने की ट्राई की है और वो भी सही तरीके से। दैट्स ऑल। इफ ही हैज गिवन हिज 150% एंड स्टिल देयर इज नो रिजल्ट, विल यू स्टिल फायर दैट पर्सन? क्यों? ओके, लेट मी रीफ्रेज माई क्वेश्चन। नरेंद्र जी, यू हैव अ सेल्स गाय जिसने पूरे साल में कोई मेहनत नहीं किया, एक मीटिंग अटेंड नहीं किया, कुछ नहीं किया, लेकिन उसके किटी में जो क्लाइंट्स आ गए हैं वो क्लाइंट्स ऑटो मोड में आपको बिजनेसेस दे रहे हैं, और उसका टारगेट जो उसके से मिनिमम एक्सपेक्टेड टारगेट है वो ऑटोमेटिकली अचीव हो रहा है। बताओ, आप उस बंदे को फायर करोगे कि आप उसको मेंटेन रखोगे? नरेंद्र जी, कीप हिम। उसने जीरो एफर्ट्स डाले हैं, उसके बाद भी आप उसको रखोगे? नो, विद जीरो एफर्ट्स नो। अरे बट उसने उसका टारगेट तो अचीव किया ना। मतलब जरा सोचना, ऑन वन हैंड यू हैव अ पर्सन जिसने फुल मेहनत की है, टारगेट अचीव नहीं किया है, यू विल नॉट फायर दैट पर्सन। ऑन अदर द हैंड देयर इज अ पर्सन हु हैज अचीव्ड हिज टारगेट ऑल्दो ही हैज नॉट वर्कड अ सिंगल मिनट फॉर द होल ईयर, बट उसका टारगेट किसी ना तो किसी चमत्कार तरीके से फुलफिल हो गया। यू आर सेइंग यू विल फायर दैट पर्सन। ये चीज सबको एक्सेप्टेबल और डाइजेस्टेबल है कि इसमें किसी को कोई क्वेश्चन मार्क है? किविद भाई, रूपल जी, बकुल जी, विपिन जी, श्रद्धा जी, क्रिस्टल क्लैरिटी है? या चलिए, नाउ इट्स टाइम टू इवेल्युएट योरसेल्फ। आप इन दोनों में से कौन से सेल्स पर्सन हो? Are you a sales guy जिसने favorable कर्मास को earn करने के लिए कुछ efforts किए हैं या नहीं किए? नहीं। तो आपको खुद का meeting, आपको खुद की yearly appraisal में आपकी appraisal कैसे होनी चाहिए? नेगेटिव। अब क्या करूं, मैं ही खुद बॉस हूं, मैं खुद का नेगेटिव करूंगा तो मेरा क्या किया जाए?
You can't replace me. Huh? देखिए वही तो दिक्कत है सर, कोई डंडा नहीं है सर पे और बिना डंडे के काम करते नहीं है। ऐसा है कि वो डंडा पता है किसको लगाना पड़ेगा? खुद को। कौन? मेरे को सुनाई नहीं दिया। खुद को। मेरे को आत्मा क्यों सुनाई दे रहा है? किसको लगाना पड़ेगा? मुझे आत्मा को? नहीं नहीं मुझे देखो सुबह ही मैंने आपको बताया था मिस्टेक। मुझे का मतलब आत्मा होता है कि आत्मा का मतलब मुझे होता है, या दोनों का अलग अलग मतलब है कि एक ही मतलब है? एक ही है। आई एम नॉट द पार्टनर यार, आई एम नॉट स्पाउस। मेरी वाइफ स्पाउस होगी ना, मैं स्पाउस कैसे हो जाऊंगा? बताइए विपिन जी, आप बताइए आपकी मैरिड लाइफ में कितने स्पाउस है? मी और मेर वाइफ एक। अरे एक। आपके दो स्पाउस है? एक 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 स्पाउस ओनली वाइफ माय सेल्फ। अच्छा मतलब खाली वाइफ ही स्पाउस है, आप नहीं हो ना? मैं आत्मा हूं। Only one spouse. अरे यार मेरे को ना कंफ्यूज कर रहे हो, आप आत्मा हो कि आप मैं हूं? Me, I, same. This is the mistake which we keep on doing again and again. The objective over here is pretty much simple. ये हमारा negative balance, अगर मैंने 55 years में इतना negative balance बता दिया है और इसको यदि मैं 200 years कर दू या फिर थोड़े बढ़ा दू तो ये कितना हो जाता है? और हम जीव तो अनादिकाल से कर्मों में भटका हुआ है, तो इसका मतलब समझ लो क्या है? इसका मतलब ये है कि हमें यहाँ पे पॉजिटिव करके फायदा नहीं है, हमें यहाँ पे ना आग लगानी पड़ेगी ताकि ये फटाफट चले जाए। हम इसको धीरे धीरे करके नहीं, एक झटके में खत्म करना पड़ेगा, और वो तभी संभव है जब हम अपनी आत्मा में लीन हो, जिसका नाम ब्रह्मचार्य है। आप में से किस किस को लगता था कि ब्रह्मचार्य का मतलब होता है कि अपने दूसरे जेंडर पे बुरी नजर नहीं डालना? चलिए आज के केस में आई वुड से कि सेम जेंडर और दूसरे जेंडर दोनों पे बुरी नजर नहीं डालना। क्या ये ब्रह्मचार्य है? एक बात बताना, आपने आपके बच्चों को बोला, सुनना, आई एम टेकिंग अ लिटिल मोर टाइम बट सुनना, इंपॉर्टेंट है। नरेंद्र जी आपने आपके बच्चों को बोला कि ओके एग्जाम्स पास में आ गए हैं, नाउ यू कैन प्ले वीडियो गेम्स, तो वो क्या करेगा? क्या करेगा वो? छुप छुप के करेगा कुछ? क्या खेलेगा? वीडियो गेम्स नहीं ना, दूसरा कुछ खेले तो चलेगा ना, आपने उसको वीडियो गेम खेलने के लिए मना किया था ना। चलो ठीक है, आपने उसको बोला तुम्हें रीड करना है,
तुम रीड के अलावा दूसरा कुछ नहीं कर सकते, बताओ चलेगा, पास हो जाएगा वो एग्जाम में? नहीं। क्यों? वो कुछ और पढ़ लेगा। सी, मुझे आपको कुछ बताने की जरूरत ही नहीं है, यू ऑल नो एवरीथिंग। तो जब हम ब्रह्मचारी की बात करते हैं तो हम ये क्यों बोलते हैं कि दूसरे जेंडर्स या खुद के जेंडर्स को बुरी नजर से देखना? इट इज लाइक आप बोल रहे हो बच्चों को कि भाई वीडियो गेम मत खेलना। भाई आपने एक टच सेंस के ऊपर बोला ना, स्पर्श इंद्रिय के ऊपर बोला ना, बाकी की चार इंद्रिय तो है कि नहीं है, मन है कि नहीं है? चलो आपने बोल दिया आत्मा पे फोकस करो, स्वाध्याय करो। तो स्वाध्याय करने से क्या उसका कल्याण होना है? आत्मा पे फोकस, आत्मलीन होना, दैट इज ब्रह्मचर्य। इनिशियली जब आपके सामने सुनना, फुल अटेंशन नाउ, इनिशियली आपके सामने ये जो दो मैजिकल वर्ड है ना, ये मैजिकल स्पेल को आप इनिशियली जो यूज करोगे वो यूज अनफेवरेबल को फेवरेबल में कन्वर्ट करने के लिए करोगे। ओके? बट जब आपके पास फेवरेबल इधर ये पॉजिटिव हो जाएगा ना, आप लोग कंपनियों में कैसे करते हो, पहले आपका रेवेन्यू शुड बी मोर देन योर एक्सपेंस, दैट इज योर फर्स्ट प्रायोरिटी। व्हाट इज योर सेकंड प्रायोरिटी? टू इंक्रीज योर प्रॉफिट्स। तो फर्स्ट प्रायोरिटी आपकी इस मैजिक स्पेल से ये है कि अनफेवरेबल सा फेवरेबल कंडीशन में आ जाओ। जब आप फेवरेबल कंडीशन में आ जाओ तो उसके बाद आपके लिए नेक्स्ट स्टेप एंड द फाइनल डेस्टिनेशन यू नो इज व्हाट? अरे बाबा अनफेवरेबल फेवरेबल ये कंडीशन में क्यों पढ़ना है? दोनों से फ्री हो जाओ ना, हेडेक ही खत्म। देखो आपको मर्सिडीज खरीदना है और हो भिखारी, कैसे खरीदोगे? नरेंद्र जी, व्हेन यू स्टार्टेड योर करियर यू डिड नॉट हैव इवन अ पेनी टू बाय अ मोटरसाइकिल, तो अभी आपके पास जो गाड़ी है वो आपने कैसे खरीदा? ओवरनाइट। आप पहले अनफेवरेबल कंडीशन में थे, फिर फेवरेबल में आए, फिर आप अभी जिस कंडीशन में उसमें आ गए कि जहां पे आपकी इनकम खत्म भी हो जाए तो भी आपको टेंशन नहीं है। एम आई राइट? सेम कॉन्सेप्ट। पहले आप देखो, एक्सेप्शंस हर जगह पे होते हैं, आपको ऐसे कई एक्सेप्शंस मिलेंगे जो कि बोलेंगे कि भाई मैंने 2 साल के अंदर ना भिखारी से अरबपति बन गया। अब 2 साल बोल रहे हो, चलो मैं आपको ना
एक मिनट में भिकारी से अरबपति बनवा दूं? इट विल टेक लेस देन वन मिनट. यू नो हाउ? यदि अंबानी ने आपको अडॉप्ट कर लिया तो एज अ बेटा या एज अ बेटी, नरेंद्र जी फिर आप मर्सिडीज खरीदोगे क्या? बोलोगे कि ये सब मेरे स्टैच्यू को क्या बोलते हैं, फिट नहीं है, सूटेबल नहीं है, मुझे क्या चाहिए? रॉयल्स रॉय, राइट? ओ वो भी हमारे पास 5-10 है. कितना टाइम लगा? 5-10 कई लोगों ने अंत मुहूर्त में अनफेवरेबल से सीधा मोक्ष भी गए हैं. 5 पांडव सिगड़ी है, अनफेवरेबल कंडीशन है ना कि फेवरेबल है? अनफेवरेबल कंडीशन में सीधा मोक्ष. Am I right? लेकिन अभी हम उस पर फोकस नहीं करेंगे, अभी हम फोकस करेंगे इस पर. मेरी एक ही इच्छा है, एंड करने से पहले आई विल जस्ट एंड इट नेक्स्ट 5 मिनट्स. मेरी एक ही इच्छा है कि आपके सामने 2 चीजें आपके दिमाग में कंटिन्यू चलनी चाहिए है, इन भावों का फल क्या है और मेरे हाथ में क्या है, व्हाट कैन आई डू, और मेरे जो भाव हो रहे हैं उसका मुझे आउटकम क्या मिलेगा. जैसे कि आप आपकी लाइफ में कोई भी टास्क को प्रायोरिटाइज कैसे करते हो, इसी बेस पे आप प्रायोरिटाइज करते हो ना कि इसका फल मुझे, किस चीज का फल ज्यादा मिलने वाला है. Using the same matrix, using the same logic, आपको prioritize करना है कि गुस्सा करने में आपका फायदा है. देखो आपको गुस्सा आ जाए ना, नरेंद्र जी मुझे ना आप पे बहुत गुस्सा आ गया, अब बताओ मैं आपका क्या बिगाड़ सकता हूं. कुछ बिगाड़ सकता हूं? जब मैं आपको कुछ बिगाड़ नहीं सकता तो ये गुस्सा करके मुझे क्या फायदा मिल रहा है? द मोमेंट यू आस्क दिस 2 क्वेश्चंस टू योरसेल्फ, आपको कुछ नहीं करना है, आपके भाव आपके परिणाम अपने आप शुद्ध पवित्र हो जाएंगे. उसके बाद 3rd step विच इज द मोस्ट क्रिटिकल, जब आप 2nd step जब आप इस कंडीशन में आ जाओ कि आप फेवरेबल कंडीशन में आ जाओ, तब आपको डिस्ट्रैक्ट होके कर्मास को इसके जैसे स्पेंड करने में नहीं बिताना है. आपको यहां पे जो कर्मास को पॉजिटिव स्पेंड करोगे तो आपको इधर पॉजिटिव कमाना नहीं है, इसको आपको 0 कमाना है. विच मींस कि आपको उस टाइम पे स्वाध्याय करके आत्मलीनता की ओर बढ़ना है. यू आर गेटिंग माई पॉइंट? अभी के लिए चलिए, अभी 1 साल का मैं आपको टारगेट देता हूं,
ये रिकॉर्डिंग मतलब जो अपना यूट्यूब पे जहाँ पे भी रिकॉर्डिंग है वहां पे स्क्रीन भी शेयर हो गया है, सबको विजिबल है। आपको एक साल का मैंने आपको टारगेट दिया, एक साल बाद आप लोग इस चीज को, इस एक्सेल शीट को आप प्रिपेयर करके अपने सामने प्रिंट करके लगा दो कि दिस इज माय टारगेट। जैसे आप लोग कहते हो ना कि ये साल मुझे इतने पैसे कमाने हैं, ये साल मुझे इतना करने है, टारगेट होता है ना, वैसे आप टारगेट कर लो कि ये साल आपको कम से कम 1,00,000 यहाँ पे ना, ये 2,00,000 का जो है ना, इसको आप कम से कम 1,00,000 तो करके दिखा दो। और आपको पता है वो 1,00,000 कर, ये आपको 1,00,000 छोड़ो 2,00,000 करने के लिए भी आपको कितना इजी, आपको पता है ये 2,00,000 करने के लिए भी ना आपको दिन का आधा घंटा देना पड़ेगा। विपिन जी, दिन का आधा घंटा होएगा आपके पास? अरे एक बात तो बोलिए, देना पड़ेगा। अरे नहीं सर, ये थोड़ी ना प्रायोरिटी है। नहीं, प्रायोरिटी बनाना पड़ेगा आपको सुन के। सर जी, प्रायोरिटी बनाना नहीं पड़ता है, लाना पड़ता है। प्रायोरिटी बन जाता है जब आपको इस चीज से, आप ये एक्सेल शीट से जब आप कन्विंस्ड हो। तो प्रायोरिटी अपने आप बन जाती है। You just need to keep on reminding yourself every day, 3 times a day, ki this is your Excel sheet. This is the direction where you are going. चलिए वैसे भी अभी मैं मिच्छा में दुकान करने वाला हूँ थोड़ी देर में, तो थोड़ा सा आपको ना हार्श भी हो जाता हूँ। इसका आउटकम में आपको क्या मिलने वाला है? मैंने स्पेलिंग तो सही लिखी है ना, किस चीज की, कौन सी स्पेलिंग सही लिखी है? हाँ जी, हेलो, एम आई ऑडिबल? Yeah. इसका आउटकम में आप किधर जाओगे वो आप लोग डिसाइड कर लो, आप किधर जाना चाहते हो आप लोग डिसाइड कर लो। मैंने आपके सामने ऑप्शन रख दिए। आपके सामने प्रॉब्लम स्टेटमेंट है, आपके सामने उसका सोल्यूशन भी है। ये सोल्यूशन आप जब करोगे तो ऐसा नहीं है कि आप, मैंने ये नहीं बोला है नरेंद्र जी, प्लीज डोंट मिस्टेक मी दैट आई एम आस्किंग यू टू टेक एनी काइंड ऑफ अणुव्रत और महाव्रत। आई एम नॉट आस्किंग यू टू चेंज एनी ऑफ योर डेली शेड्यूल। मैंने आपको ये नहीं बोला है कि आप ऑफिस में काम करना बंद कर दो। मैंने बस इतना बोला कि आप जो भी कुछ कर रहे हो ना, उसके पीछे जो आपके भाव है, उस भाव को आप क्वेश्चन करना चालू करोगे। 0 changes in your lifestyle, 0 impact on your lifestyle, 0 impact on your daily routine. प्रैक्टिकली पॉसिबल है? लगता है आप में से किसी ने भी ना नाश्ता नहीं किया है। ओ एक्चुअली ये तो नाश्ते की प्रॉब्लम नहीं है, इधर प्रॉब्लम ये है कि अभी तक किसी को समझ में नहीं आया है
कि हम जो फाइट कर रहे हैं वो किस चीज के लिए कर रहे हैं। ये ब्लैक एंड व्हाइट में दिखाई दे रहा है, व्हाट इज एट स्टेक। ये जो व्हाट इज एट स्टेक है ना, ये अभी तक किसी को भी ना क्लियर नहीं हुआ, क्योंकि ये क्लियर हो जाता ना तो अभी तक तो आंसर मुंह से फुल जोश में निकलता। राधिया जी, सॉरी टू इंटरप्ट, बट वी विल हैव टू रैप अप इन अदर टू थ्री मिनट्स, बिकॉज़ हमारी पूजा होने वाली है थोड़े टाइम में। आई विल टेक वन मिनट। आपके पास प्रॉब्लम है, सोल्यूशन है, उसकी सीरियसनेस है, आपको बस, मैं ये नहीं बोलो कि अगले साल आप मुझे इनवाइट करो, यू डोंट नीड टू इनवाइट मी नेक्स्ट ईयर। आप में से जो भी जन ये एक्टिविटी को सीरियसली लेके करेगा, प्लीज डू शेयर माय मोबाइल नंबर इन दी फोरम इन योर ग्रुप, दे कैन कनेक्ट विद मी डायरेक्टली। इफ यू कैन नॉट शेयर माय मोबाइल नंबर इन द ग्रुप, आप में से कोई भी नुपुर जी है, नरेंद्र जी है, आई एम श्योर कि उन दोनों के पास मेरा नंबर है। आई एम नॉट सो श्योर कि विपिन जी और किरित भाई या बाकी लोगों के पास मेरा नंबर है कि नहीं, बट आई एम श्योर कि नुपुर जी के पास और नरेंद्र जी के पास तो मेरा नंबर है ही। आप उनसे कनेक्ट करके आप मेरा नंबर ले सकते हैं। अगर आप एक साल तक नहीं कर सकते ना, तो आज के दिन कम से कम आप इतना नियम लो कि आप एक महीने के लिए ट्राई करोगे। अगर आपको इसका कोई बेनिफिट, इससे आपको कोई बेनिफिट नहीं मिल रहा है तो मत करना, गिव इट अप। अगर बेनिफिट मिल रहा है और उसके बाद भी इफ यू आर गिविंग इट अप, देन आई एम सॉरी, यू आर बियॉन्ड एनी हेल्प, यू आर बियॉन्ड एनी पर्सन्स, मतलब आई हैव गॉट नो वर्ड्स फॉर यू बेसिकली। मतलब जिस बंदे को जिस चीज में फायदा मिल रहा है वो काम नहीं कर रहे, आप उसको क्या बोलोगे? माय ओनली रिक्वेस्ट इज कि आप इस चीज को एक महीना, एक हफ्ता, जितने दिन आप कर सको उतने दिन, दिन में तीन बार अपने सामने रख के देखो, अपने मोबाइल में हर एक घंटे, मैं आपको हर 15 मिनट का नहीं बोल रहा हूं जिनको नेक प्रॉब्लम हो जाती है ना लैपटॉप पे यूज करके, उनको पता है हर 15 मिनट में मोबाइल में अलार्म आता है नेक एक्सरसाइज करने के लिए, आता है कि नहीं आता है? यू डू इट, कम से कम एक घंटे में एक बार तो ये देख लो कि आप किस डायरेक्शन में जा रहे हो, और ये दोनों मैजिकल वर्ड्स यूज करके देखो। उसके बाद जो सेकेंड और थर्ड स्टेप है, हूएवर टेक्स द फर्स्ट स्टेप, मैं उसको सेकेंड और थर्ड स्टेप बता दूंगा। आई होप दैट्स एक्सेप्टेबल। आप सब लोगों को अगर मैंने कोई भी चीज रूड, हार्श या ऐसे में कोई भी एग्जांपल हो जो गलती से आप लोगों के ऊपर सच में घटित हो जाता हो, मैंने तो इमेजिनेशन था बट कई बार हो जाता है ना, गलती से सही बैठ जाता है, तो उस सब चीजों के लिए मैं आप सबसे क्षमा प्रार्थी हूँ। कहीं पे कोई मिस्टेक हुई हो, कहीं पे कुछ गलती हुई हो, तो मुझे एक नोवाइस समझ के माफ कर दीजिएगा, मिच्छा में दुखा। चलिए नुपुर जी, जिनवाणी स्तुति करते हैं। हाँ, वन लास्ट थिंग, ये टाइम मैंने एक अनाउंसमेंट करना मैंने मिस कर दिया है प्रैक्टिकल जैनिज्म के बारे में। सो इफ पॉसिबल, तो आई बिलीव नुपुर जी इज अ स्टूडेंट ऑफ प्रैक्टिकल जैनिज्म परमागम ऑनर्स कोर्सेस, इट विल बी द बेस्ट टू हियर फ्रॉम द हॉर्स माउथ डायरेक्टली हु इज बेनिफिटेड फ्रॉम द कोर्स। तो आपको अगर हो तो नुपुर जी कैन, मतलब नॉट राइट नाउ, आई अंडरस्टैंड यू हैव गॉट टाइम लिमिटेशन, बट अब एक मैसेज को अगर कमिटी की परमिशन हो तो आपके जितने भी ग्रुप्स आप वहां पे फ्लोट कर सकते हो, सो दैट विल बी रियली हेल्पफुल इफ एनीबडी इज
interested in being a part of the practical Jainism Permaga Honors course, it will be a really, really helpful step for that person. Chaliye. Jinwani Suti. एक बार फिर से जैन सेंटर की तरफ से और स्पेशली हम सब जो लोग अटेंड करते हैं, आई रियली रियली थैंक यू आराध्या जी. लाइक आपका प्रैक्टिकल अप्रोच टुवर्ड्स जैनिज्म हैज गिवन अस अ वेरी डिफरेंट व्यू, डिफरेंट डायरेक्शन एंड डिफरेंट अप्रोच टू लाइफ. एंड जैसे आपने बोला, आई होप वी विल बी एबल टू फॉलो देम, अप्लाई दैट इन आवर डेली लाइव्स. सो आपका बहुत बहुत धन्यवाद. थैंक यू सो मच. एंड आई वुड ऑल्सो लाइक टू लाइक विश यू एंड प्लीज पास अवर बेस्ट विशेस टू शुद्धात्मा जी एंड अविनाश जी ऑल्सो. वी रिमेंबर देम एट आर जैन सेंटर एज वेल. एंड आई एम श्योर एवरीबडी वुड रिमेंबर यू एज फॉन्डली एज वी रिमेंबर देम यू ऑल्सो. जय जैनेन्द्र. सो वन लास्ट थिंग, मैंने आज का रेफरेंसेस देना भूल गया. सो आज हमने जो पढ़ा है उसके रेफरेंस बुक्स बता देता हूँ इफ एनीबडी इज इंटरेस्टेड टू नो. सबसे पहले तो हम लोगों ने गोमट सार, जो भी कैलकुलेशंस थी वो सब गोमट सार से था. गोमट सार कर्म कांड और जीव कांड बोध. उसके बाद जो आपको मैंने मैजिकल वर्ड्स बताए हैं वो तत्वा सूत्र संबत पर्याय इन दोनों से है. और उसके जो आपको आंसर्स मिलेंगे सेकंड और थर्ड स्टेप जो है वो आपके समय सार ग्रंथ में और नियम सार ग्रंथ में आपको आंसर्स मिल जाएंगे. ठीक है, चलिए. थैंक यू.